आज के ब्लॉग में हम क्या देखेंगे? हम आज के ब्लॉग में देखेंगे कि हुनर जो है वो साइकिल पे घूमने गया है। कहाँ पर गया? हाँ, वो किसके साथ गए थे? पापा। किसके साथ गए थे? पापा मम्मा। हुनर बहुत मजे से बैठा हुआ था साइकिल में। बाय बाय हुनर। हुनर बाय। हुनर बाय। टाटा। कहाँ जा रहे हो? हुनर। वेरी गुड, वेरी गुड। और ये हम आ गए हैं मेन बिल्डिंग के गेट पे। हुनर साइकिल के पेडल्स देख रहा है। ये देखिए आईआईटी की बिल्डिंग बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। रात को तो और भी अच्छी लगती है। ये यहाँ लाइट्स चलती है। और ये गार्डन है। ये गार्डन बहुत वेल मेंटेन्ड है यहाँ पर। और ये हुनर नीचे देख रहा है कि पेडल कैसे हिल रहे हैं। तो हुनर बहुत मज़े से घूम रहा था साइकिल में। काफ़ी देर तक बैठा रहा इसमें। इसमें उल्टे नहीं होते। ब्रूम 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 ब्रूम। वाह वाह वाह, वेरी गुड, वेरी गुड, हैप्पी बेबी। वाह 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 वाह, कितना मजा आया। बल्ले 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 डांसी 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 डांसी। बहुत खुशी है ना? डांसी का तो भी वेरी गुड। वाओ, ब्यूटीफुल फाउंटेन। हुनर, see, such a beautiful fountain. Hunar is amazed, super amazed. Hunar is super amazed to see the fountain. वो देखो, we are going near the fountain. Wow! हुनर ये क्या है? हुनर का सारा इंटरेस्ट फाउंटेन में है। हुनर का फाउंटेन बहुत अच्छा लग रहा है। Wow! So beautiful! लाइट, ये देखो लिया है ना, यहाँ लाइट क्यों रहती है? ये देखो नीचे वाटर। यस यस यस, वाटर। वाओ, लवली। ये क्या है? फाउंटेन। व्हाट इज दिस? ना, इट्स फाउंटेन। Let's roam around. इसके आसपास घूमोगे? फाउंटेन के हुनर, हुनर।
हुनर हुनर बहुत सुंदर है ना। हाँ जाने हुनर हुनर नहीं जा सकते। हुनर को जाना है, वाटर में जाना है। और हमने हुनर को राउंड अबाउट के आसपास भी घुमाया, थोड़ा सा लंबा राउंड लेने के लिए। हुनर आ रहा है, यहाँ पे हमारा घर। आप सबको हमारा वीडियो कैसा लगा आप जरूर बताइएगा हमें, है ना। सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हुनर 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 किस बाय, सी यू नेक्स्ट टाइम। बाय बाय हुनर बाय कर दो, हुनर बाय।